ये तो फ्रेंड्स आज आई है लेक्सस, ये मिसिंग कर रही है और इसमें जो कोड अभी तक डायग्नोस नहीं किया, सिस्टम लगा लिया है इसको। ये चेक इंजन की मेंटेनेंस स्क्वाड की लाइट्स ऑन है, तो ये भी डायग्नोस कर रहे हैं इसको होंगे DTC में। तो देखते हैं इसमें क्या कोड आते हैं, फिर इस पर काम करेंगे आज जी। तो इसमें फर्स्ट है रेंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर, सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्टेड, सिस्टम टू लीन बैंक 1, सिस्टम टू लीन बैंक 2, डिशन कोयल BDF, कैटरिक सिस्टम एफिशिएंटली बिलो थ्रेशोल्ड बैंक 1, evaporator मिशन कंट्रोल सिस्टम इनकरेक्ट एयर फ्लो, ब्रेक स्विच AB कोरिलेशन, शायद कोई प्रॉब्लम आ रही है इनमें। और इसमें एक कोड आ रहा है सोलिनॉइड का, और ये है गियर में, इसको हम छोड़ देंगे। फर्स्ट हम इसको रेस करेंगे, चेक इंजन की लाइट चली गई है, अभी नो DTC दे रहा है, तो हम दोबारा गाड़ी बंद करेंगे, स्विच ऑन करेंगे, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। DTC तो चले गए हैं, फर्दर अभी तक DTC कोई नहीं दिया, तो चलने के बाद ये दोबारा सारा DTC शो होना शुरू हो जाता है गाड़ी थोड़ी देर जब चलती है। तो मैंने एहतियातन इसके प्लग मंगवा लिए हैं कस्टमर से, तो मैंने कहा प्लग चेंज नहीं किए उसने, तो प्लग इसके एहतियातन मंगवा लिए मैंने। रेस लेके इसको चेक करते हैं। ठीक है, तो अब इसके फर्स्ट का प्लग खोल के चेक करेंगे, उसके बाद दोबारा इसको सिस्टम लगा के उसका DTC चेक करेंगे। वो दोबारा DTC नहीं कोई आया, लेकिन इसके प्लग मंगवाए हैं, गैस किटें भी चेंज करनी है, ऑयल लीक है ऊपर से, और जो चीज़ हमें नज़र आएगी तो वो भी साथ साथ इसकी रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, हम इसको अभी प्लग खोल के चेक करते हैं दोबारा। पहले प्लग चेक करते हैं क्या कंडीशन है। क्लासिक में मल्टीफाई जो मल्टीप्लाई मिसफायर दे रहे हैं ना, उसमें या तो प्लगों की प्रॉब्लम है या इसमें VVTi सेंसर का प्रॉब्लम है। VVTi सेंसर अगर कोई भी प्रॉपर काम नहीं करेगा तो कंप्यूटर आपको BDF तीनों कोयल ही मिसफायर बताएगा, प्रॉपर वर्क नहीं कर रही, पेट्रोल की रेशन ज़्यादा चली जाएगी। इसका बैग में शीशा तो लगा हुआ है, उसका बैक वाले का भी लगा हुआ है, तो चाहता दोनों ही चेंज कर दूँगा। अच्छा बंदा का जैसा भी है वैसा भी नहीं। ये भी अगर प्लग की कंडीशन ऐसी है, अंदर प्लग जल के इसके बिल्कुल ख़त्म है, जल चुके हैं, तो आई होप के जो मिसिंग होगी इन प्लगों की होगी। तो इसके बाद हम इसका टैबलेट कवर खोलते हैं, इसमें ऑयल लीक है तो वो इसकी गैसकेट रिप्लेस करेंगे, प्लग चेंज करेंगे, और इसकी कोयलें भी चेक करेंगे किस कोयल में प्रॉब्लम है, क्योंकि इसकी कोयल नंबर 2 मिसफायर डिटेक्टेड दे रहा है। राजी किया है
साहल भाई सीलें निकाल रहे हैं इनकी। ये सीलें बिल्कुल ख़त्म है, पूरी नहीं निकली, टूट गई हैं। इसी डल को लै वो सही साफ हो, इंजन तो ही मार दी ये तो केमिकल नहीं चले। पानी पै के ना दबाने पैने विच फेस साफ दबा दे किहड़ा कुछ है दबाने के है मेरा पेचकस है इत्थों पा के दुबई बाहर आया बड़ा पेचकस लै ना उन्होंने इत्थों रख के ना इदा दुबई इत्थों पिछों बाहर आ जाना तू लैके बाहर आ जाना। दोस्तों यहाँ पे सफाई चल रही है गाड़ी की पार्ट्स की। शॉपर में तो सीढ़ियाँ लगाने लगे हैं। ग्लास लेके आना ना ग्लास बंद कर दो वीडियो।
दोस्तों यहाँ पे सफाई चल रही है गाड़ी की पार्ट्स की। शॉपर मेकर शुरू ये सीरियल लगाने लगे हैं। ग्लास लेके आना ना ग्लास पड़ा हुआ ग्लास बकरी में ग्लास पड़ा बंद कर दो वीडियो को पर लो नहीं जी। तो टैबलेट कवर दोनों फिट कर दिए हैं, पीछे वाली कॉइलें भी लगा दी हैं, प्लग भी लगा दी हैं। अब इसका एक गिरवा रह गया है, तो फिर इंशाल्लाह उसके बाद स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद फिर दिखाते हैं इंशाल्लाह आपको क्या कंडीशन है इसकी। काम करते हो सारा जान स्कूल वाले पता नहीं की करते हैं।
गाइस ऑर्डर है कहना लगा ऑर्डर का अपना वीडियो बनावा ऑर्डर की मेरे मोबाइल तो अपना चले चलते हैं तेल आए लाके कट के चला क्या उत्तर लागा ना शुरू सुबह ही चलेंगे
पैर बता दो इधर पता तो मैं नहीं रोटी भाई सारी बड़े बड़े रोटी सबर नहीं करता चुप कर बैठ नाले तो मत लाइट यार नहीं पता नहीं एडजस्ट की थी एकदम मेडिकल में उधर यार थोड़ा सा टाइम बोलने का ठीक नहीं है अभी दुआ के लोग तो सारे खराब करे पिछला सही नहीं है सारे गड़बड़ी आपको
बिल्कुल